हेलो दोस्तों, ये है महिंद्रा सुपरो BS6। ये स्टार्ट नहीं हो रही है। आइए इसमें प्रॉब्लम दिखाते हैं आपको, क्या है प्रॉब्लम इसमें। सबसे पहले करते हैं इग्निशन ऑन। देखो दोस्तों, सेल्फ मारता हूँ, ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ये है महिंद्रा सुपरो और इसमें कोड है, ये आ रहा है स्टार्ट डिनाइड डोज माल फंक्शन। ये कोड आ रहा है, इसकी वजह से ये स्टार्ट नहीं हो पा रही। आइए आपको दिखाते हैं इसमें कि ये कोड किस वजह से आया है इसमें। दोस्तों, ये यूरिया पाइप टूटने की वजह से इसमें स्टार्ट डिनाइड डोज माल फंक्शन का कोड आया है। ये इंजेक्टर का पाइप टूट चुका है। ये मैंने नया इंजेक्टर मंगा लिया है, ये देख सकते हैं। इसको करते हैं चेंज और पहले करते हैं इसे स्टार्ट। सबसे पहले इग्निशन ऑन करनी है। ये महिंद्रा का सॉफ्टवेयर ऑन करते हैं इधर। आई स्मार्ट महिंद्रा। देखो दोस्तों, हमारा महिंद्रा का सॉफ्टवेयर खुल चुका है। यह हमें सुप्रो ढूंढने, सुप्रो कौन सी। ये रही दोस्तों सुप्रो। इस पर करते हैं क्लिक। यहाँ हमें SCR रिसेट करना है शुरू में। राइटिंग सक्सेसफुल। ये लेवल भी रिसेट करना है। ये दोस्त देख सकते हैं 50 किलोमीटर की रेंज आ चुकी है। इसमें गाड़ी अभी स्टार्ट हो जाएगी। यस, ये देखना दोस्तों, सक्सेसफुल। ठीक है दोस्तों, अब गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये स्टार्ट हो चुकी है महिंद्रा सुपरो। ये स्टार्ट हो चुका है। मैं आपको इंजन भी दिखा सकता हूँ। ये देख सकते हो दोस्तों, अभी हमने इसका फ्यूल इंजेक्टर भी चेंज नहीं किया। अभी इसका इंजेक्टर चेंज करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये 50 किलोमीटर की रेंज। DPF एरर नो स्टार्ट 50 किलोमीटर, यानी कि अगर इसमें अभी रिजलेशन रिक्वायरमेंट है, अगर इसमें रिजलेशन नहीं किया तो हमने 50 किलोमीटर चलने के बाद बंद हो जाएगी।